आज सुबह मेरा एक नया बंगाली दोस्त मेरे घर आया और बोला, आज हमारा घर भोजन है, आप साहब आइएगा। मैंने कहा ठीक है। मैं बीवी को लेकर वहाँ ठीक 11:30 पर पहुँच गया। वहाँ 4 से 5 बंगाली ढोलक तबला बजा रहे थे। दोपहर 2:30 तक न जाने क्या गा रहे थे, साला कुछ समझ नहीं आया। फिर वो बंगाली दोस्त खड़ा होकर बोला, जिस ये सुनकर आपकी भी हंसी नहीं रुकेगी, लेकिन उसे सुनने से पहले आपकी माँ की उम्र 100 साल तक बढ़ जाएगी। अगर आप 3 सेकंड में वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और कमेंट में मान लिख दिया तो 3, 2, 1, go! बंगाली दोस्त खड़ा होकर बोला, आज का भोजन समाप्त हुआ, कल फिर भोजन है, टाइम से आ जाना। बीवी गुस्से से घूर के देख रही थी। साले के भोजन के चक्कर में बीवी ने शाम का भोजन भी नहीं दिया।